तो अभी हम आए हुए हैं जावा का सर्विस सेंटर। तो यहाँ पे एक YZZ की एडवेंचर बाइक लगी हुई है। मुझे ये बाइक चलाने का बहुत इससे शौक़ था, क्योंकि मेरी नेक्स्ट टारगेट वही है, यही बाइक लेना है जो कि पूरी तरह से एडवेंचर बाइक है। आप लोग देख सकते हो वहाँ मेरा जावा 42 लगा हुआ है और ये है YZZ का एडवेंचर। चलो इसको फिर चलाते हैं, थोड़ा सा कैसा बाइक है नहीं है। भैया से मैंने पूछा, भैया इसको चला सकते हैं क्या? बोला हाँ चला सकते हैं, क्यों चला सकते हैं। ओ भाई साहब, यही बाइक है जो कि जवान मूवी में शाहरुख खान ने चलाया है इसको। चलो थोड़ा सा राइड करते हैं इसका। बाबर कैसा हैंडल है इसका। ओ भाई साहब जबरदस्त। ओ वाह, बड़ा कंफर्ट है ये तो भाई, बहुत ही मज़ा है। मतलब पुराना हो चुका है बाइक, 2 साल पुराना बाइक है। जिनका भी है उन्होंने शायद अच्छी तरह से मेंटेन नहीं रखा है, इसलिए सर्विस होने के बाद ठीक ठाक चल रही है। मेरी टारगेट यही है नेक्स्ट टाइम, इसके बाद जो मैं बाइक लूँगा। ओ भाई साहब अच्छा तो लग रहा है। किधर जाओ, इधर जाओ, इधर जाओ, इधर चलता हूँ। एडवेंचर चला रहा हूँ मैं। जल्दी लूँगा ये होगा भाई। थोड़ा सा आप लोग मेरी सपोर्ट करो, मेरे चैनल को सब लोग सब्सक्राइब कर दो भाई लोग। जितना भी आप लोग मुझे देखते हो, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना यार, जिससे कि मैं थोड़ा और अच्छे से वीडियो बना पाऊँ। बाइक चलेगा नहीं, लेकर आ जाए, खाता आ जाए, कोई दिक्कत नहीं होता है, समझ नहीं आता है इसका। चलो फिर यहाँ से लेते हैं काम। एकदम साढ़े 8 वाली फील आ रही है। जवान में 8:30 चला है, चला है एक्चुअली में डिस फ्रॉम राठौर में चला है इस बाइक को। ऐसे में पता नहीं बाइक का सामने से निकल जाएगा पूरा से आप लोग यूज कर रहे हैं। आप लोग देख पा रहे हो पूरे राइड लेते हैं, चलते हैं वहाँ पर सर्विस सेंटर। ठीक है, अच्छा है। ये देखो यहाँ से वहाँ का सर्विस सेंटर है। अरे जावा का जावा एंड मज़ा आ गया। आप लोग कमेंट करके बताना कि मेरी ये YZZ की राइड, YZZ एडवेंचर की राइड कैसी लगी। चलो फिर इसको लगाते हैं यहाँ पे, फिर अपना बाइक का जो काम है उसको करवाएंगे। ये देखो इसका लुक एकदम सॉलिड है, एकदम लंबा लंबा इसका चक्का है, लंबा लंबा सॉकर है, सही है। चलो मेरी बाइक वहाँ लगी हुई है तो काम होने में होने में भी लगेगा समय इसमें। चलो फिर एंजॉय करो आप लोग। तो अभी मेरी गाड़ी सर्विस हो रही है। ये चंगेज़ भैया, चंगेज़ भैया हाई कर दीजिए।
ये चंगेज़ भैया यही हमेशा से मेरा गाड़ी को सर्विस करते आ रहे हैं, और थोड़ा सा कुछ लुक में चेंज हुआ है, वो सब आपको बाद में दिखाऊंगा। अभी काम चल रहा है, काम कंप्लीट होता है तो फिर निकलते हैं यहाँ से, तो फिर मिलते हैं आप लोग से। लगभग सब काम हो गया है, बस कुछ ही बचा है। चलिए फिर मिलते हैं। लालू भैया, भैया प्रणाम। प्रणाम। अरे भैया आए थे, बोल के गए लालू भैया आएगा। तो इस प्रकार से मेरी गाड़ी है रेडी, न्यू लुक के साथ। ये मेरी जावा 42। पीछे का मैंने ये जो बैकलिस्ट होता है इसको चेंज करवा दिया, टेम्पा लगवा लिया, ऊपर से फिर ये सीट कवर भी लगवाया है नया, कुछ अलग लगेगी आप मेरी बाइक। और ये जो साइड मिरर है, साइड मिरर को मैंने ऊपर से नीचे करवा लिया, जैसा कि आप लोग देख पा सकते हैं। ये वाली मिरर इधर हो गया और उसके बाद ये इधर हो गया, बाकी सब वैसा ही है। चलो एक बार राइड करते हैं, आप लोग देखना कैसा लग रहा है हमें नए लुक में बाइक के।